बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आरिफ अली शाह, आप देख रहे हैं मिस्टर मैकेनिक। व्यूअर्स, आज हमारे पास एसी-डीसी सीलिंग फ़ैन का सर्किट है खुर्शीद कंपनी का, जो कि इसमें फ़ॉल्ट ये है कि ये एसी पे भी नहीं चलता और डीसी पर भी नहीं चलता। तो अब इसको हम चेकिंग के लिए बीएलडीसी मोटर है ये जिसमें लगाएंगे और इसको 12 वोल्ट भी देंगे और उसके बाद हम इसको एसी वोल्ट भी देंगे। फिर इसको आपको ऑन करके इसको दिखाएंगे कि ये ऑन होता है कि नहीं होता। तो ये देखिए, ये डीसी पर नहीं चला, इसको अब हम एसी पर भी चलाएँगे। इसको एसी पर चेक करेंगे कि एसी पे ऑन होता है या नहीं होता, क्योंकि ये डीसी पर नहीं हुआ तो इसको एसी पर भी ऑन नहीं होना चाहिए, क्योंकि एसी सप्लाई भी इसकी डीसी से होकर जा रही होती है। तो अभी हम एसी पर इसको लगाएंगे। ये देखिए, ये इसने एसी पर भी ऑन नहीं हुआ। तो ये एसी वोल्टेज देखिए आ रहे हैं इस पर, सिर्फ ये बीप देता है लेकिन ये ऑन नहीं होता। 12 वोल्ट भी इस पर आप चेक करें, ये 12 वोल्ट आ रहे हैं इस पर। ये देखिए, लगभग 13.5 वोल्ट है। ये हमने इसको ऑन किया, सिर्फ इसने बीप दी लेकिन ये ऑन नहीं हुआ। तो अब हम इसमें देखेंगे इसमें क्या मसला है, क्योंकि ये फॉल्ट है इसकी डीसी वाली सेक्शन का, क्योंकि ये डीसी पर भी ऑन नहीं हो रहा। तो हम देखेंगे कि ये इसके मॉसफेट ख़राब है या कोई और मसला है, क्योंकि बीप दे रहा है तो ये ड्राइव का मसला या मॉसफेट का मसला है। अगर बीप भी बिल्कुल नहीं देता तो इसका सिस्टम आईसी का ही मसला होता। तो अब हम ये डायोड मोड पर मीटर को रख कर इसके बारी बारी से एक एक मॉसफेट चेक करेंगे हम। ये डुअल मॉसफेट ने, एक साइड पी चैनल, दूसरी साइड एन चैनल। तो ये देखिए, ये भी ठीक है इसका मॉसफेट एक साइड, और ये इसकी दूसरी साइड भी ठीक है। और ये सेंटर वाला मॉसफेट, तो ये देखिए सेंटर वाला इसका शॉर्ट है मॉसफेट। थोड़ा सा जूम करके आपको चेक करा देते हैं। ये देखिए, ये मॉसफेट इसका शॉर्ट है, 0 की रीडिंग दे रहा है ये, और ये साइड वाला, ये वाला मॉसफेट ठीक है। तो अब हम ऐसा करेंगे कि ये मॉसफेट हम इसका चेंज कर देंगे। चेंज हम ऐसा करेंगे कि नंबर सेम तो इसका नहीं मिलता। अगर सेम नंबर हम ढूंढना चाहें तो बहुत मुश्किल है, बहुत सारे नंबर हैं इनके, आप पूरा नहीं कर सकोगे कौन कौन से नंबर, लेकिन ये एक दूसरे में आसानी से लग जाते हैं। भले आपको सेम नंबर ना भी मिले, आप किसी दूसरे बोर्ड में से उतार लें इसको या न्यू मार्केट से ले लें, नंबर का कोई इशू नहीं है। मॉसफेट पर डुअल होना चाहिए, एक साइड एन और एक साइड पी। तो ये हमने मॉसफेट इसको उतार दिया। हमारे पास एक मॉसफेट पड़ा हुआ है, वो हम इसमें लगा देंगे। नंबर सेम नहीं है, नंबर दूसरा है, लेकिन वो इस पर इंशाल्लाह अच्छे से काम करेगा। तो ये देखिए, ये मॉसफेट एक है हमारे पास, इसको हम वापस इसको लगा देंगे। ये मॉसफेट हम इसमें अच्छे से सोल्ड कर देंगे, कोई प्रिंट इसमें, कोई पिन आपस में जुड़ी ही ना हो, यानी कि आपस में शॉर्ट ना हो। अगर ये शॉर्ट होगा तो मॉसफेट हमारा काम नहीं करेगा। ये पिन हम साफ़ कर देंगे। तो ये देखिए, ये हमारा मॉसफेट लग चुका है। ये मॉसफेट हमने इसमें लगा दिया। अब इसको हम ऑन करेंगे बीएलडीसी मोटर लगाकर। तो ये देखिए, हम इसमें ग्रिप इसमें लगा देंगे UVW में। तो इसको हम पहले डीसी पर इसको ऑन करेंगे, फिर इसके बाद हम इसको एसी पर ऑन करेंगे। ये हमने इसमें 12 वोल्ट दे दिए हैं। तो ये देखिए, ये ऑन हो चुका है हमारा डीसी साइड पे, और अब हम इसको एसी साइड पर भी इसको ऑन करेंगे। ये हमने एसी साइड लगाई सीरीज़ में। तो ये देखिए, ये एसी पर भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो चुका है, क्योंकि अपना ही सर्किट रिपेयर हो गया। क्योंकि ये एसी डीसी सर्किट नया बहुत महंगा है, तो लिहाजा ये अपना ही सर्किट पुराना इसका रिपेयर हो जाता है।